वीकेंड में हम निकल गए शॉर्ट ट्रैक पर। आपको रास्ते भर में काफी ज्यादा ब्यूटीफुल व्यू देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको आसपास काफी ज्यादा ग्रीनरी भी देखने को मिलेंगी। यहाँ पर आपको जगह जगह छोटे छोटे वाटरफॉल्स भी देखने को मिलेंगे, जहाँ पर आप अपने दोस्तों के साथ खूब मस्ती कर सकते हो। 30 to 40 मिनट्स का ट्रैक करने के बाद हम पहुंच जाते हैं अपने मेन लोकेशन में। हमने यहाँ पर बहुत इंजॉय किया और यहाँ की वाइब भी नेक्स्ट लेवल की थी। मॉनसून में तो और मजा आता।